जैसा कि आज 25 अगस्त है और मैं इस प्रसिद्ध वाराणसी के कैंट स्टेशन पर हूँ। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर लड़के लड़कियों की संख्या काफ़ी अधिक है। यहाँ पर लोगों को बैठने के लिए भी जगह नहीं मिल पा रही है। तो हेलो गाइस, आपका स्वागत है मेरे नए ब्लॉग वीडियो में। तो जैसा कि आज 24 अगस्त है और मैं जाने वाला हूँ भगवान शिव की नगरी काशी यानी वाराणसी में। दरअसल बात यह है कि मेरा यूपीपी का एग्ज़ाम है और वो है 25 अगस्त की पहली शिफ्ट में, तो इसलिए मुझे आज ही निकलना पड़ेगा। तो अब हम आ गए हैं सरकारी बस स्टैंड पर, क्योंकि योगी जी ने सारे अभ्यर्थियों के लिए एग्ज़ाम तक सरकारी बस की सेवा फ्री कर दी है। तो अब हम बैठ गए हैं अपने सीट पर। अब हम बनारस में प्रवेश कर रहे हैं। आप देख सकते हैं कि कितनी भीड़ है। हमें पहुंचते पहुंचते रात हो गई और आप यहाँ का नज़ारा देखिए पहले, ज़िंदगी कितनी उलझी हुई है। तो यह है बनारस का कैंट स्टेशन। थोड़ा इधर उधर घूम लेते हैं। फिर जब नींद लगने लगा तो जगह की तलाश में काफ़ी घूमे और सो गए। आप यहाँ का नज़ारा देखिए, कैसे लोग सोए हुए हैं। सुबह जब 4 बजे नींद खुली तो सोचे कि फ्रेश हो लें, तो वहाँ पे इतनी भीड़ लगी हुई थी कि वहाँ पे मन नहीं किया। बाहर निकले और चाय पी और निकल गया अपनी परीक्षा केंद्र की तरफ। तो ये है मेरा एग्ज़ाम सेंटर। अब मेरा बैग और फ़ोन सब जमा हो जाएगा, जो मिलेगा लगभग 12:30-1 बजे के आसपास।